रियो और स्नो आज फिर से उसी वाले नेस्ट पर बैठे हैं और आज इनकी लड़ाई का तीसरा दिन है। कैबी और रियो की फिर से लड़ाई हो गई। उसके बाद मैं नीचे आ गया और देखो आज हमारा क्रो कितना खुश है। मास्टर की का नाम सुनते ही ये सिंगिंग करने लगा। पता नहीं क्यों ये आज मास्टर की में जाने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है। और अंदर आते ही ये अपने दोस्तों को देखकर बहुत ज्यादा खुश हो गया। बिना पूछ के क्रो देखो कैसा लग रहा है। और देखो रियो और स्नो को ये सिंगिंग करके सुनाने लगा। मैं क्रो को मास्टर केज में ही छोड़ गया था और आते आते मुझे रात हो गई, इसलिए अब मैं अपने क्रो को लेने मास्टर केज आया हूँ।